है ना? ऊटी किस तरफ है? सीधा ना 18 किलोमीटर। थैंक यू। हेलो एवरीवन, आज हम लोग कूनूर से जा रहे हैं ऊटी। मैं कूनूर को ऊटी ट्रेन से आया था, टॉय ट्रेन जो चलती है। तो प्लान था कि आधे लोग बाइक से आएंगे और जो लोग बाइक से आए हैं वापस जाने के वक्त ट्रेन से जाएंगे। तो हम लोग बाइक से जा रहे हैं। मैं क्योंकि सुना है बहुत अच्छा रास्ता है। जो लोग आए थे वापस ऊटी से कूनूर, बहुत पिक्चर्स व्यू था। तो अभी जाते वक्त आप एंजॉय कीजिए व्यू को। अगर आपने ऊटी से कूनूर तक का टॉय ट्रेन वाला वीडियो अब तक नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा, जो कि इससे पहले वाले वीडियोस में है। वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन हिट कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही कंटेंट्स लाया करूँगा। और ये रहा आप सबके लिए एक प्यारा सा टाइम लैप्स इस रास्ते का। अरे वाह, काफ़ी मस्त सीन है यहाँ पे। तो सब फोटो तो लेना बनता ही है बॉस। तो दोस्तों फ़िलहाल हम लोग ऊटी पहुंच गए हैं और आज काफ़ी घूमना हो गया है। तो बस अभी प्लान है कि होटल जाके रेस्ट लेने के बाद बोन फायर करेंगे रात को। और आशा करता हूँ कि आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर यही बात है तो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। मैं लेता हूँ आप सबसे विदा और मिलते हैं अगले वीडियो पे। तब तक राइड सेफ एंड स्टे ट्यून टू रेव विद अभिषेक।